अभी हम थोड़ा सा माउस के बारे में देखेंगे कि माउस में क्या क्या फंक्शनलिटी है, किस तरीके से काम करेगा। ठीक है, इसमें माउस में आपको एक तो आपका लेफ्ट बटन आपका होता है माउस के, और एक आपका राइट बटन होता है। लेफ्ट वाले बटन को अगर हम प्रेस करते हैं तो हम क्लिक बोलते हैं। अगर 2 बार अगर कंटिन्यू प्रेस करते हैं तो डबल क्लिक होता है। 3 बार भी क्लिक होता है, ट्रिपल क्लिक भी होता है। 3 बार कंटिन्यू अगर हमने प्रेस किया है तो यहाँ पे ट्रिपल क्लिक, पहले प्रेस करके रिलीज करना होता है, और ऐसे ही 3 बार कंटिन्यू होता है। इसका यूज कहाँ पे होगा अभी देखेंगे। 3 बार क्लिक करेंगे तो कहाँ यूज होगा, 2 बार क्लिक करेंगे तो कहाँ यूज होगा, और सिंगल क्लिक कहाँ पे यूज होगा। ठीक है, और अगर आपसे फोर्सफुली बोला जाता है राइट क्लिक, तो ही आपको राइट वाला प्रेस करना होता है। अदरवाइज अगर नॉर्मल बोला गया तो आपको क्लिक ही करना होता है, लेफ्ट वाले बटन को ही प्रेस करना होता है। एक आपका होता है यहाँ पे स्क्रॉल बार। अगर हमारे पास कंटेंट को स्क्रॉलिंग करना होता है तो हम माउस के बटन से हम स्क्रॉल कर सकते हैं, मिडिल वाले बटन से। ठीक है, अप डाउन करना होगा तो कंटेंट को हम कर सकते हैं। इसमें आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में हम लोग डबल क्लिक का भी यूज करते हैं, ट्रिपल क्लिक का भी यूज करते हैं। और अगर हम वैसे यहाँ पे डबल क्लिक की बात करें तो पहले तो डबल क्लिक या सिंगल क्लिक, इसके बारे में बात करने से पहले थोड़ा सा यहाँ पे इसके बाद में हम ये भी देखेंगे क्लिक एंड ड्रैग क्या होता है, इसको क्या बोलते हैं। इसमें अगर डबल क्लिक के जैसे बोल रहे थे ना, यहाँ पे हम डबल क्लिक करते हैं माउस में, 2 बार कंटिन्यू प्रेस हम रिलीज करेंगे। तो यहाँ पे जैसे हमारे पास कोई वर्ड है, पर्टिकुलर वर्ड, अगर हम उस पर डबल क्लिक करते हैं तो वो सेलेक्ट हो जाएगा। एमएस वर्ड में अगर हमारे पास 2 बार कंटिन्यू क्लिक करते हैं तो वो हमारा सेलेक्ट हो जाएगा। अगर हम किसी पे 3 बार कंटिन्यू करते हैं तो पूरी की पूरी लाइन हो जाएगी। आप बोल सकते हो कि पैराग्राफ, एक पैराग्राफ को सेलेक्ट करना है तो 3 बार कंटिन्यू हम क्लिक करेंगे तो वो सेलेक्ट हो जाएगा। सिंगल टाइम में आपका कर्सर मूव होता है एक जगह से दूसरी जगह पे, और अगर हमें 2 बार कंटिन्यू किया तो वर्ड सिलेक्शन करेगा, 3 बार कंटिन्यू किया तो पूरी लाइन करेगा। ठीक है, ये एमएस वर्ड में होता है। स्पेशली आप नोटपैड पे ट्राई करोगे तो नहीं होगा, अदर टूल पे नहीं होगा, बट एमएस वर्ड में आपका ये फंक्शनिंग काम करेगा। कंट्रोल जेड हमने लास्ट टाइम पे देखा था कीबोर्ड के टाइम पे कि कंट्रोल जेड हमारा एक स्टेप बैक जाने के लिए होता है। ठीक है, बट अभी हम लोग माउस में देखेंगे क्लिक एंड ड्रैग। क्लिक एंड ड्रैग का मतलब क्या है, प्रेस को क्या बोलते हैं, लेफ्ट बटन को प्रेस करना क्या बोलते हैं, क्लिक बोलते हैं। ठीक है, और हमें क्या करना है, क्लिक एंड ड्रैग का मतलब ये है कि आपको लेफ्ट बटन को प्रेस करके और होल्ड करके रखना है। होल्ड द लेफ्ट माउस बटन, आपको प्रेस एंड होल्ड करना है। लेफ्ट बटन को क्या करना है, प्रेस करके होल्ड करना है, आपको रिलीज नहीं करना है तुरंत। उस बटन को, लेफ्ट वाले बटन को आपको प्रेस करके होल्ड करना है। ऐसा नहीं कि तुरंत का तुरंत हम रिलीज कर देंगे। अगर हम तुरंत रिलीज करेंगे तो वो क्लिक कहलाएगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे लेफ्ट बटन को दबा करके माउस को जैसे जैसे आप मूव करोगे, आपको रिलीज नहीं करना है, होल्ड करके रखना है लेफ्ट बटन को, वो हमारा क्लिक एंड ड्रैग बोलते हैं उसको। तो आप क्लिक एंड ड्रैग के थ्रू भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। ठीक है, और यहाँ पे कभी कभी हमारे पास अरेंज भी किया जाता है क्लिक एंड ड्रैग के थ्रू। क्लिक एंड ड्रैग के थ्रू जैसे हमने फोल्डर किसी कंटेंट को सेलेक्ट किया, जहां तक हमें करना था, अब इसके अरेंजमेंट भी होते हैं। अरेंज द फाइल एंड फोल्डर वाया क्लिक एंड ड्रैग। किसी फाइल और फोल्डर को भी हम अरेंज करते हैं, कैसे करेंगे, सेलेक्ट फाइल विथ क्लिक एंड ड्रैग ऑन ए स्पेसिफिक फोल्डर। आपको क्या करना है कि किसी पर्टिकुलर फाइल को सेलेक्ट करना है और लेफ्ट बटन को प्रेस करके मूव कराना है, और उस पर्टिकुलर फोल्डर पे ले जा करके हम रिलीज कर देंगे तो वो फाइल हमारा उस पर्टिकुलर फोल्डर में मूव कर जाएगा। तो यहाँ पे क्लिक एंड ड्रैग देखिए, आपका वो फाइल हमारा इसके अंदर आ गया। अगर हमें इस फाइल को अगर हमें बाहर ले जाना है तो इसको सेलेक्ट करना है और लेफ्ट बटन को प्रेस करके होल्ड करना है, मीन्स उसको लेफ्ट बटन उस पर प्रेस करेंगे कंटिन्यू, और उसको होल्ड करके रखेंगे, देन माउस को हम मूव करेंगे और जहाँ पे हमें ले जाना होता है वहाँ पे रखेंगे और रिलीज कर देंगे। तो ऑटोमेटिक वहाँ से फाइल मूव हो करके जिस लोकेशन पे आप रिलीज करोगे उस लोकेशन पे पहुंच जाएगा। ठीक है, तो क्लिक एंड ड्रैग का
मतलब यही है कि हम किसी भी फाइल को फोल्डर को भी हम अरेंज करने के लिए यूज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमारे पास कोई नया फोल्डर हमने यहाँ पे बनाया, अब इस फोल्डर को भी हमें इस पर्टिकुलर प्रैक्टिस वाले फोल्डर में ले जाना है, तो आप यहाँ से भी क्लिक एंड ड्रैग कर सकते हो। तो क्लिक एंड ड्रैग का मेन आपका क्या है, किसी भी कंटेंट को सेलेक्ट करने के लिए या फिर हमें पर्टिकुलर फाइल या फोल्डर को अरेंज करने के लिए। ठीक है, यहाँ पे सिंगल वर्ड को सेलेक्ट करने के लिए किसी फाइल में सिंगल वर्ड को सेलेक्ट करने के लिए क्या करेंगे, डबल क्लिक। उस वर्ड पे डबल क्लिक करना है, कहीं ऐसा नहीं कि आप बाहर जा करके डबल क्लिक करो। ठीक है, तो आपको उस वर्ड पे डबल क्लिक करना है जिसको हमें सेलेक्ट करना है। और यहाँ पे ट्रिपल क्लिक के लिए आपको दिया गया है ट्रिपल क्लिक ऑन लाइन ऑफ पैराग्राफ। किसी लाइन या पैराग्राफ को हम क्या करेंगे, 3 बार क्लिक करेंगे उस पैराग्राफ पे तो पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। देखिए मैं यहाँ पे 3 बार क्लिक किया तो ये पैराग्राफ यहाँ पे तक था। अब आप कहोगे इसके नीचे भी तो लिखा गया है, पैराग्राफ क्यों नहीं माना गया है? तो पैराग्राफ पता कैसे चलेगा ये पैराग्राफ है? एक तो है 3 बार सेलेक्ट किया, 3 बार क्लिक किया तो हमें पता चल गया। या तो आपके पास कुछ इस तरीके से होता है कि आप जैसे ही एंटर प्रेस करोगे आपका पैराग्राफ वहीं पे टर्मिनेट हो जाता है। अगर आप कंटिन्यू टाइप करते चले जा रहे हो तो आप देखोगे कि जैसे ही आप टाइप करते हो ये आपका क्या होता है कि ऑटोमेटिक ये मूव करता जाएगा। जैसे हमने ASDF JKL कॉलन ASDF JKL कॉलन, इस तरीके से आप टाइप अगर करते जाओगे तो ये एक टाइम पे जैसे ही लाइन आपका टर्मिनेट होगा आपका नेक्स्ट लाइन में ऑटोमेटिक चला जाएगा, आपको एंटर प्रेस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये तब होता है, यहाँ पे देखिए नेक्स्ट लाइन में ऑटोमेटिक आ गया, हमने एंटर प्रेस नहीं किया। तो ये जब तक आप एंटर प्रेस नहीं करोगे ये आपका क्या होगा, पैराग्राफ माना जाएगा। जैसे आप एंटर प्रेस करते हो तो वो आपका पैराग्राफ वहीं पे टर्मिनेट हो जाता है। तो आप कितना भी लिखते चले जाओगे, कितना भी लिखते चले जाओगे, जैसे यहाँ पे हमने अभी इतना पूरा लिखा था, 3 बार क्लिक किया, देखिए पूरा सेलेक्ट हो गया। तो पैराग्राफ आपको वहीं पे मानेगा जहां पे तक आपने इंटर नहीं किया है। जैसे आप इंटर कर दोगे पैराग्राफ आपका टर्मिनेट हो जाएगा। ठीक है, तो माउस में ज़्यादातर मोस्टली यही होता है, क्लिक, सिंगल क्लिक, डबल क्लिक, या फिर राइट क्लिक के बारे में भी अगर हम देखें तो राइट क्लिक में भी हमने बहुत सारी चीज़ें, जैसे ये फाइल को रीनेम करना है तो राइट क्लिक करते हैं उसी फाइल पे। आप कभी कभी होता है कि हम लोग बाहर कहीं क्लिक कर देते हैं तो उस टाइम पे हमें नहीं मिलेगा रीनेम का ऑप्शन, आपको फाइल के ऊपर रीनेम के लिए करना है। यहाँ से आप रीनेम पे जाएंगे तो आपसे फाइल का नाम चेंज करने के लिए देगा। ठीक है, देने के बाद आपको फाइल नेम अगर आपने पुट किया उसके बाद फिर आप एंटर प्रेस कर दोगे, ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो यहाँ पे राइट क्लिक में बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। एक तो होता है हमारे पास, देखिए यहाँ पे डेस्कटॉप पे आइकन्स भी होते हैं, इसको भी अरेंज करना है तो इसको भी हम अरेंज कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए सॉर्ट बाई नेम दिया है, साइज दिया है, आइटम टाइप दिया है, तो आप इसके थ्रू करेंगे देखिए आइकन ऑटोमेटिक अरेंज हो जाएंगे। जैसे डेस्कटॉप पे कभी हमारे आइकन्स इधर उधर बिखरे हुए हैं तो आप बाई नेम भी कर सकते हो और बाई यहाँ पे साइज भी कर सकते हो। बहुत सारे यहाँ पे आइटम के टाइप्स भी दिए गए हैं तो आप उसके हिसाब से आप यहाँ पे कर सकते हो। रिफ्रेश तो बाय डिफॉल्ट पता ही होगा रिफ्रेश क्यों करते हैं, अगर हमारे पास सिस्टम की परफॉर्मेंस थोड़ी सी स्लो अगर लगता है तो हम रिफ्रेश कर लेते हैं। ठीक है, जिससे हमारी टेम्प्रोरी फाइलें वगैरह थोड़ा सा हट जाती हैं। तो राइट क्लिक के बहुत सारे ऑप्शंस हैं, हर प्लेसेस पे अलग अलग जगह पे मैं आपको अलग अलग ऑप्शन मिलेंगे। किसी फाइल पे राइट क्लिक किया है तो वो आपको इसमें कॉपी है, कट है, डिलीट है, रीनेम है। ये फाइल के बारे में पता करना है तो आप प्रॉपर्टी में जा सकते हो कि ये फाइल का नेम कहाँ पे है, किस टाइप की फाइल है और ये किस लोकेशन पे फाइल है, कितने साइज का हमारा ये फाइल है यहाँ पे, और किस डेट को ये बनाई गई है फाइल, इसमें चेंजेस कब किए गए हैं, लास्ट एक्सेस कब हुआ है। ये सारी चीज़ें आप यहाँ से डिटेल में चेक कर सकते हो और फाइल का नाम क्या है ये यहाँ पे आपको दिखाएगा। ठीक है, तो प्रॉपर्टी से हम जा करके, जैसे यहाँ पे देखिए फाइल का नाम डेमो है, प्रॉपर्टी पे आप गए तो ये देखिए आपका फाइल का नेम ये दिखा रहा है, किस टाइप की फाइल है, PNG टाइप की है।
तो राइट क्लिक में आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, वो धीरे धीरे हम लोग सीखेंगे। बट अगर हम MS वर्ड में काम कर रहे हैं, लेटर राइटिंग से रिलेटेड काम कर रहे हैं, डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड काम कर रहे हैं, तो आपको मोस्टली एक पैराग्राफ की पहचान होनी चाहिए। पैराग्राफ किसको हम मानते हैं, कहाँ तक हमारा पैराग्राफ माना जाएगा, क्योंकि पैराग्राफ की सेटिंग वगैरह भी हम यहीं पे करना सीखेंगे। हेडिंग वगैरह भी हम देखेंगे, इसी में सीखेंगे। और इसमें वर्ड सिलेक्शन हो गया, लाइन सिलेक्शंस हो गए, या पैराग्राफ सिलेक्शंस हो गया, या फिर इंडिविजुअल सिलेक्शंस हो गया, क्योंकि हम माउस से भी करते, कीबोर्ड से भी करते। लास्ट टाइम हमने कीबोर्ड के बारे में देखा था, अभी ये माउस के बारे में। ठीक है, तो इसकी प्रैक्टिस करके देख लीजिए।